पार्क ग्लोब ट्रेवल्स लाया है ले मेरिडियन टावर्स मक्का होटल पर एक शानदार अर्ली बर्ड ऑफर। ये रेट्स मखसूस तौर पर रूम ओनली बेसिस पर हैं। हमारे जून से सितंबर तक के एक्सक्लूसिव रेट्स ये हैं। जून 7 से अगस्त 13 तक डबल रूम हासिल करें सिर्फ 225 रियाल में। ट्रिपल रूम 250 और क्वाड रूम सिर्फ 275 रियाल में दस्तयाब है। अगस्त 14 से सितंबर 19 तक डबल रूम का रेट है 250 रियाल। ट्रिपल रूम 275 और क्वाड रूम सिर्फ 300 रियल में हासिल करें। याद रखें, ये रेट्स लिमिटेड रूम्स के लिए हैं और बिना किसी नोटिस के तब्दील हो सकते हैं, इसलिए अपनी बुकिंग आज ही कंफर्म करें।